जनरल इन्फेक्शन, टेम्परेचर चेंज या मौसम परिवर्तन की वजह से अगर आपको कोल्ड एंड कफ यानी सर्दी जुकाम लगता है तो उस कंडीशन में सिंपल 2 रूल फॉलो कीजिए। पहला, जैसे हमने आपको हमेशा बताया, आप अपनी एक्यूप्रेशर रिंग का इस्तेमाल करें, सभी फिंगर्स पे इसको नियमित रूप से चलाएं। दूसरा आपको करना ये है कि आपको इंडेक्स फिंगर के सबसे नीचे वाले जॉइंट पे और स्मॉल फिंगर के सबसे नीचे वाले जॉइंट पे आपको लाइट ब्लू कलर लगा के रखना है। तो आप दोनों हाथ के इंडेक्स फिंगर और स्मॉल फिंगर के सबसे नीचे वाले जॉइंट पे आप लाइट ब्लू कलर लगा के रखें, एक्यूप्रेशर रिंग चलाएं, तो आपको सर्दी, जुकाम और कोल्ड एंड कफ में आराम मिलेगा। ये इन्फॉर्मेशन सभी के साथ शेयर कीजिएगा। मैं आपका प्रशामक अमित कार्की।